हेलो गूगल, ट्रेन की टिकट से एरोप्लेन का सफर कैसे करें? अरे वाह, काफी मजेदार सवाल है। तो चलिए आज मैं आपको बताऊंगी कि ट्रेन के टिकट से फ्लाइट में कैसे सफर कर सकते हैं। सबसे पहले आपको रेलवे स्टेशन से एक विंडो टिकट लेना होगा। फिर टीटी को टिकट चेक कराकर आपको एयरपोर्ट पहुंचना होगा, जहां पर आपको एयर होस्टेस दिखेगी। आप वो ट्रेन का टिकट उसको दिखा दीजिए। फिर वो एयर होस्टेस आपको पायलट के पास ले जाएगी। फिर पायलट आपको मेंटल हॉस्पिटल ले जाएगा। मेंटल हॉस्पिटल क्यों? क्योंकि आपको जहाज की नहीं, इलाज की जरूरत है। भाग भाग जूते भाग।